मेरे पास ऐसा तो आपको आधी प्लेट का जैसे इसमें कनेक्शन करना है, तो मान लीजिए इस आईसी का हमें कनेक्शन नहीं करना है, ठीक है। आप समझिए इतनी हमारी प्लेट है, ठीक है, समझ रहे हो दोस्तों। पहले तो हम इसके वॉल्यूम के वायर बताते किससे लगेंगे। कुछ ज़्यादा कि हमारी इसमें शिकायत आ रही है, कट बोल रही है या कैसी भी आवाज़ आ रही है, पता नहीं कैसी कैसी आवाज़ें आती हैं, मुझे नहीं पता। फिलहाल मेरे सामने आज तक एम्पलीफायर में इस तरह की आवाज़ नहीं कट की। फिलहाल मैं आपको इसमें बता दे रही है। पहले तो हमें क्या करना है दोस्तों, ये हो गया हमारा वॉल्यूम का ग्राउंड, ठीक है दोस्तों। हमें ग्राउंड पे, और ये होता है हमारा मतलब जो हमारी ऑडियो आएगी बाइट में, एक वायर हमें और लगाना है। जैसे ये होता है हमारा जो हमारी आईसी से आता है, ठीक है दोस्तों। आपको खाली आपको दो चीज़ें इसमें समझनी होती है। एक ये होता है हमारा जो आईसी से आता है ऑडियो, जो डायरेक्ट ऑडियो आता है, और एक हमें अपने बेसबोर्ड पे देना होता है दोस्तों। जो होता है यहाँ से हमारी ऑडियो आती है और यहाँ पे हमारी जाती है। तो जाने का रास्ता हमें एक इसका समझ लीजिए हमारा रास्ता हो गया, ठीक है दोस्तों। एक हम वायर को यहाँ पे लगाएंगे, ओके फ्रेंड्स। जैसे पेस्ट आपको सब में लगाना है, सब आपको। अब ये हम मान लीजिए ये हो गया हमारे वॉल्यूम के वायर, ठीक है दोस्तों। अब ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, वॉल्यूम में ही गलती कर देते हैं। जब वॉल्यूम लगाते समय ही गलती करते तो उसमें कट के आती है। फिलहाल मैं आपको सही तरीका बता रहा हूँ। आप किसी भी तरह की वॉल्यूम इस तरह पकड़ेंगे, ठीक है दोस्तों। जैसे इसको आपको अपनी आंखों के सामने रखना है, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं राइट हैंड वाली हमारी ग्राउंड है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके क्या करना है, हमको इस पर पेस्ट लगा लेना है। उसके बाद हमारा यहाँ पे ये हो गया हमारा ग्राउंड, इस तरह से हमें ग्राउंड लगाना है दोस्तों। और ये हो गया हमारा मतलब ग्राउंड, और जो हो गया ऑडियो, ठीक है। ऑडियो हमें बीच में रखना है। जब हम यहाँ से बढ़ाते हैं, जैसे हम दोस्तों यहाँ से वॉल्यूम बढ़ाते हैं दोस्तों, तो ये हमारी वॉल्यूम यहाँ से होके इधर आती है, ठीक है दोस्तों। यहाँ से यहाँ पे हल्की हल्की बढ़ेगी। अगर हम इसे अर्थ को यहाँ पे लगाएंगे तो हमारे यहाँ पे जो होता है, यहाँ पे हमारी ऑडियो हल्की हल्की बंद हो जाएगी। बीच में अर्थ लगाते हो, बीच में बिल्कुल भी आपको अर्थ नहीं लगाना। अगर बीच में लगाओगे तो जब आप वॉल्यूम बीच में कर दो, आपको टिक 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 ये आपको भरभराने की बात आवाज़ आएगी, भर ऐसे। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ साउंड करके, जिससे आप समझ सको। मेरे लिए पता नहीं टिक टिक की वैसे मैंने कभी सुनी नहीं है, पर किट किट की आवाज़ जरूर आती है, किचर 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 किचर, मतलब खिचड़ी जैसे पकती हो ऐसा। ऐसे इस तरह से आपको कनेक्शन करना है, आपका ग्राउंड ऑडियो ऑडियो आउट, ठीक है दोस्तों। जो हो गया। अब ये सिंगल आईसी के, मैं भी सिंगल आईसी के बता रहा हूँ कनेक्शन। अगर आपको डबल आईसी करेंगे तो डबल आईसी में आपको क्या होता है, बस आपको 6 पिन इस तरह मिल जाती है देखने को। तो 6 पिनों में आपको सेम से यही कनेक्शन करना है, आपको इस तरह से समझना है। अब हम यहाँ पे अपने लगा लेंगे स्पीकर के वायर। तो स्पीकर के वायर हमको किस तरह लगाना है वो हम आपको बता दें, स्पीकर के, ठीक है दोस्तों। जैसे जे, और ये हम आपको ये और बता दें, यहाँ से हमारे रेजिस्टेंस होते हुए यहाँ आइए तो हम यहाँ पे एक लगा देंगे स्पीकर का वायर, ठीक है दोस्तों, इस तरह से। अब दोस्तों हमारी बारी आती है कार्ड की। तो कार्ड किस तरह लगाएंगे, तो कार्ड लगाने को बिल्कुल सिंपल सा तरीका है दोस्तों। आपको सिर्फ इस तरह ट्रांजिस्टर पकड़ना, मतलब आप इस तरह से ट्रांजिस्टर पकड़ो, कोई सा भी इस तरह पकड़ो, तो आपका राइट हैंड वाला आपका 5 वोल्ट होता है। इतना आप कंफर्म कर लीजिए। जो हमारा जी वाला है, जी हमारा होता है 12 वोल्ट इस वाली पिन का, मतलब लेफ्ट वाली पिन का 12 वोल्ट, बीच वाली का -12 वोल्ट, और इस वाली का 5 वोल्ट, ठीक है दोस्तों। आप सीधा पकड़ो तो आपका राइट हैंड वाला आपका 5 वोल्ट है। इसका कनेक्शन ही आपको बिल्कुल सीधा देखिए दोस्तों, 5 वोल्ट। अब हमारे उल्टे कर दी, अब हमारा यहाँ पे आ गया 5। तो हमारा जैसे कि यहाँ पर हमारा जो आप ब्लैक देख रहे हैं, ये हमारा कॉमन है कार्ड का। जैसे हमने कार्ड के पहले ही यहाँ पर कनेक्शन कर रखे हैं, आप स्टॉप करके चेक कर सकते हो। जो कि हमारा ग्राउंड, तो ग्राउंड क्या करेंगे, ग्राउंड को हम यहाँ पर इस तरह से लगा देंगे। और ये हो गया हमारा 5 वोल्ट दोस्तों, तो 5 वोल्ट को हम यहाँ लगा देंगे। अब ये दो, अब आप ये 3 वायर देख रहे हो, इन 3 वायर के कनेक्शन आपको बिल्कुल सिंपल से करना। अगर आप 3 वायर में थे, मान लीजिए इसका हमारा बीच वाला ग्राउंड है, अगर बीच वाला ग्राउंड की जगह आप इनमें से ऑडियो में से कोई से ग्राउंड पे लगा दोगे तो आपके वहाँ पर एक आईसी पर ऑडियो बजेगी, एक पे नहीं बजेगी। तो फिलहाल हमें क्या करना है, इस बीच वाले को हमें यहाँ पर ग्राउंड पर दे देना है दोस्तों। जैसे मान लीजिए हमारा दोस्तों ये वाला ग्राउंड है पिन, तो हम एक इस पर लगा देंगे इस तरह से, और एक इस पर लगा देंगे दोस्तों इस तरह से। जैसे हमने जो हो गया हमारा ऑडियो फर्स्ट आईसी की ऑडियो, ये होगी मेरी सेकंड आईसी की ऑडियो। फिलहाल हमारे कार्ड में दोनों ऑडियो आ रही हैं। हमारे होते हैं एसी वायर किस तरह लगाते हैं, तो एसी वायर के हमारे लगाने का बहुत ही सिंपल सा फंडा है। हमारे पास एक अलग ट्रांसफार्मर रख रखा है पहले से ही, ये हमारे पास ट्रांसफार्मर है, जिस आप देख सकते हो। हमारे ब्लू वाले यहाँ पर हम छुटा देंगे अपने, जो होते हैं हमारे एम्पलीफायर, मतलब जो हम इस पर रेक्टिफायर पर अपने करंट देंगे। जब हमने करंट हमने भरपूर कर दिया पूरे कंप्लीट, अब हम इसे लगाएंगे अपने एसी वायर, मतलब हम इसे अब ऑन करेंगे। तो ऑन किस तरह करेंगे, तो कार्ड को हम इधर रख देंगे। कार्ड की हमने पीवीसी अपने निकाल के फेंक दी, टूट गई थी। ये दोस्तों हमारे यहाँ पर करंट आ गया है, इसमें लगा देंगे दोस्तों। तो हम आपको अब दोस्तों ये तो हो गया हमारा कंप्लीट, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसमें आपको एक अब हमारी एक इसमें आपको कट की आवाज़ हमें कहीं पे भी सुनने को नहीं मिल रही। तो हमें बेस वाले किस तरह आएंगे, जी हम एक को इसमें लगाएंगे, एक वायर को हम इधर लगाएंगे दोस्तों, ठीक है फ्रेंड्स। कलर भी आपको याद रखना है हमारा कौन सा कलर किधर है। अब आपको एक चीज़ में चेक और करा दूँ,
ये हमारे 3 वायर हैं। अब आप साउंड चेक करना। ये हमारे छनकार के दोस्तों। तो हमें छनकार किस तरह आएंगे, पहले तो हम इस पर पेस्ट लगा लेंगे। दोस्तों हमने थोड़ा ओल्ड सॉन्ग लगाया। ओल्ड सॉन्ग में क्या होता है, हमें बेस वगैरह हमने बिल्कुल स्लो आवाज़ रखी। स्लो पोज में हम आपको सारे कनेक्शन करके, जैसे आपको इस तरह से आवाज़ रख लेनी है अपनी। जब आप इस तरह से आवाज़ रखेंगे तो आपको हर चीज़ समझ में आ जाएगी। देखो ये है हमारे छनकार के वायर। तो छनकार के वायर को आपको इस तरह वॉल्यूम पकड़ लेना है। अब करना दोस्तों, इस तरह से आपको वॉल्यूम पकड़ना है। तो आपको जैसे हमारे ये दोनों हमारे छनकार के भी, मैं आपके सामने टच करी तो यहाँ पे छनकार बढ़ी। अगर हम इसमें से अगर इन दोनों को टच करेंगे तो हमारी बेस बढ़ेगी। ठीक है दोस्तों, तो हमें इन दोनों किस तरह लाएंगे, तो ये वाला हमारा ग्राउंड है। आपको इससे समझना है, ये वाला हमारा ग्राउंड है। तो इस वॉल्यूम को हम इस तरह से पकड़ लेंगे, जैसे ये वाला हमारा ग्राउंड है। तो हमें ग्राउंड पे तो ध्यान नहीं देना है, पर हमें किस किस चीज़ों पे ध्यान देना है वो आपको समझ लेना है। जैसे ये वाला वायर हम यहाँ लगा देंगे दोस्तों, और इस वाले वायर को हम यहाँ लगा देंगे दोस्तों, और इस वाले वायर को हम दोस्तों यहाँ लगा देंगे दोस्तों। ये ठीक है दोस्तों। हमारी लास्ट वॉल्यूम और रह गई। अब ये वाली, इस वाली में क्या करेंगे, इस वाली में भी हमें सेम वही कनेक्शन करने जो हमने उस वाली में करे थे। इस तरह से जो हो गया। अब दोस्तों ये वाला हम वायर यहाँ लगा देंगे, ये वाला दोस्तों हम यहाँ लगा देंगे। आपको इस तरह से कनेक्शन करने हैं। बस कट की आवाज़ ज़्यादातर हमारी तभी आती है जब ज़्यादातर लोग हमारे गलत कनेक्शन कर देते हैं, या गलत कनेक्शन करने देते हैं, हम खुद ही कर देते हैं। जब ज़्यादातर हमारी तभी ये सिचुएशन देखने को मिलती है। अब हम आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाते हैं क्या आवाज़ आ रही है। अभी हमारी हमिंग आ रही, कोई हमारी प्लेट अभी कसी भी नहीं है, कस देते तो उसके बाद हमिंग नहीं आती। हम इसका सॉन्ग प्ले करेंगे। अब छनकार दोस्तों, ये हो गया हमारी छनकार दोस्तों, ये है हमारी बेस दोस्तों। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। मैंने आपको बता दी कट की आवाज़ हमारी ज़्यादातर तभी आती है जब हम गलत कनेक्शन करते थे, वैसे नहीं आती हमें। और बनना ज़्यादातर 4440 में हमारी एक फॉल्ट हमें देखने को मिलता है। ज़्यादातर हमारी आईसी जरूर जाती हैं। आईसी का हम मान सकते हैं, आईसी का फॉल्ट आता है। कभी कभी भाई बेस ना बढ़ती हो, ट्रैवल ना बढ़ता हो, इन तरह की मैंने सिचुएशन ज़्यादा ही कट की आवाज़ हमारी तभी आती है जब हम, जैसे मानिए हमारी वॉल्यूम ख़राब हो जाए, जो उसमें कट की आवाज़ आने लगे, मतलब ये चीज़ें तभी आती है हमारी दोस्तों। ठीक है दोस्तों।